बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। ये बाइक है होंडा CG125 2024 मॉडल, जो सिर्फ और सिर्फ 10 दिन पहले निकलवाया है कस्टमर ने। और ये बाइक आपको पता है कितने किलोमीटर चली है? सिर्फ और सिर्फ 526 किलोमीटर चली है, जिसमें से 100 किलोमीटर का सफर तय करके कस्टमर हमारे पास आए हैं सरगोदा साहिवाल से। अभी आप इस बाइक के इंजन का साउंड सुने और फिर मुझे बताएं कि 24 मॉडल के इंजन का साउंड क्या ऐसा होता है। इसमें जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम भी ठीक करेंगे और उसका इतना ज़्यादा खर्चा भी नहीं होगा। तो सबसे पहले आप इस बाइक की प्रॉब्लम देखें। अब ये आवाज़ इस बाइक के टैपर्स की नहीं है, बल्कि ये इसकी केम गरारी या फिर इसकी केम की पिन की हो सकती है। इन दोनों में से एक चीज़ का फॉल्ट हो सकता है। सबसे पहले इसका फॉल्ट ट्रेस करेंगे और फिर इसका फॉल्ट जो है वो सॉल्व करेंगे। सबसे पहले इस बाइक का हमने गेयर लीवर और मैग्नेट साइड कवर खोलना है। उसके बाद बाइक को स्टार्ट करके चेक करेंगे कि प्रॉब्लम है कहाँ से। बिल्कुल न्यू बाइक है, आप देख सकते हैं अभी कार्बन वगैरह भी नहीं जमा हुआ। अगर आप गौर से चेक करें तो आपको ये जो पिन है, टाइमिंग गियर की जो पिन है, ये आपको हिलती हुई नज़र आ रही होगी। अब एक बार इसको हम स्टार्ट करके चेक करते हैं क्या ये वाइब्रेट भी करती है। अब आप चेक करें ये पिन जो है कितनी ज़्यादा हिल रही है। इसी की वजह से जो आवाज़ है वो पैदा हो रही है। इंजन ऑयल देख सकते हैं आप बिल्कुल नया है, क्योंकि कस्टमर ने अभी चेंज करवाया है। इसके अंदर एक वार्शल होती है और एक ये रबड़ का रिंग होता है। अब हम सबसे पहला स्टेप जो करेंगे वो ये होगा कि जो ये इसका रबड़ का रिंग है ये ओवर साइज का लगा के इसको फिट करेंगे, फिर आवाज़ चेक करेंगे। इंशाल्लाह आवाज़ ठीक हो जाएगी। अगर फॉर एग्जांपल इस तरह की सिचुएशन में रबड़ का रिंग लगाने से आवाज़ ना ठीक हो, फिर ये होगा कि ये जो पिन है ये आप ओवर साइज की लगा सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा ओवर साइज ना हो, हैमर से पंचिंग करके फिट करनी पड़े, ऐसा ना हो, बल्कि ईजिली जानी चाहिए और बिल्कुल फ्री प्ले 1% भी ना हो बीच में, तो फिर आवाज़ जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अब सबसे पहले हमने इसका ये वाला जो रबड़ का रिंग है ये निकाल लेना है। ये वाला रबड़ का रिंग निकल गया है। अब हमारे पास 3 रबड़ के रिंग है। ये इस बाइक का पहले वाला रबड़ का रिंग है। ये इस रिंग से ये वाला जो रिंग होगा थोड़ा सा ओवर साइज में है, इससे ओवर साइज में ये रिंग है। अब सबसे पहले ये वाला रिंग लगाएंगे। अगर इससे मसला हल हो जाता है तो वेल एंड गुड, अदरवाइज हम ये वाला रबड़ का रिंग लगाएंगे। इसको थोड़ा सा हमने वॉश किया है। जो पहले वाला रबड़ का रिंग है उससे ये थोड़ा सा ओवर साइज में है। ग्रे सिलिकॉन हम इसलिए लगा रहे हैं, बेसिकली मकसद हमारा यही है कि जो पिन है ये वाइब्रेट ना हो। सिलिकॉन लगाने से भी वाइब्रेट जो है किसी हद तक कम होगी। और सिलिकॉन हमने ये लगाई है, इसके अलावा और कहाँ पे लगानी है वो भी हम आपको बताएंगे। बैक साइड पे जस्ट आपने ऑयल लगाना है साहब। वार्शल होनी चाहिए, वार्शल आप देख सकते हैं इसके अंदर है। बगैर सिलिकॉन के भी आप फिट कर सकते हैं, लीकेज का इशू नहीं बनेगा। लीकेज के लिए हमने सिलिकॉन नहीं लगाई, पिन की थ्रस्ट को कम करने के लिए लगाई है। उसके बाद इसकी सील और जो रबड़ के रिंग्स हैं वो बिल्कुल ठीक हैं, उनको रिप्लेस करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जस्ट आप हल्का सा पेट्रोल लगाएंगे और इसको फिट कर देंगे। और बेहतर ये है कि इस स्प्रिंग की बैक साइड पे आप एक छोटी सी वार्शर रख दें, ताकि स्प्रिंग जो है वो मज़ीद फोर्स के साथ इस पिन को टाइट करें। यहाँ पे भी आपने दोनों साइडों पे सिलिकॉन लगानी है और इस सिलिकॉन को अच्छे से खुश्क होने देना है। अभी जो सिलिकॉन हमने लगाई थी ये प्रॉपर खुश्क नहीं हुई, लेकिन कस्टमर को जल्दी है। हम बाइक को एक बार यहाँ पे स्टार्ट करके चेक करते हैं, देखते हैं क्या रिस्पॉन्स है। अगर जो बिल्कुल ठीक है तो मैग्नेट कवर लगा देंगे, अदरवाइज फिर जो नेक्स्ट स्टेप होगा वो करेंगे। जी तो फ्रेंड्स, अभी आवाज़ आपने सुनी। आवाज़ जो है अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है। ना तो आपको टाइमिंग गियर क्लेम करवाने की ज़रूरत है, ना ही पिन न्यू डलवाने की ज़रूरत है। सिर्फ आपने ये छोटा सा काम करना है और आपकी बाइक का जो इंजन नॉइस प्रॉब्लम वाला
मसला है वो ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह ताला। ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।